दोस्तों क्या आप जानते हैं कि रेल की पटरियों पर करंट क्यों नहीं आता? क्योंकि वह भी तो लोहे की बनी होती है। चलिए जानते हैं। दोस्तों भारत के लगभग 68,000 किलोमीटर से भी ज्यादा के रेल नेटवर्क में करीब 46,000 किलोमीटर का रूट इलेक्ट्रीफाइड है और सरकार बचे हुए भाग को भी इलेक्ट्रीफाइड करने का काम कर रही है। तो 25,000 वोल्ट वाले इलेक्ट्रीफाइड रूट की पटरियों पर करंट क्यों नहीं आता? तो दोस्तों बात की जाए तो रेलवे ट्रैक पर करीब 20% लाइन में ही मामूली करंट फ्लो होता है और आमतौर पर यह लो वोल्टेज का करंट स्टेशन के पास वाली पटरियों में होता है। दोस्तों बात की जाए तो भारतीय रेलवे पटरियां बिछाते वक्त जगह जगह पर अर्थिंग डिवाइस लगाती है और यह अर्थिंग डिवाइस बिजली को ग्राउंड करते हैं, जिससे रेल की पटरियों में बिजली का ठहराव नहीं होता और इसलिए ही पूरे ट्रैक की पटरियों में करंट